मैं इस दूध को पी के बड़ा बन जाता हूँ। और मैं इस कोका कोला को पी के बड़ा बन जाऊंगा। ठीक है, मैं तो छोटा बन गया। मैं इस हरा भरा सब्जी को खा के बड़ा बन जाता हूँ। और मैं इस चिकन कबाब को खा के बड़ा बन जाऊंगा। अब मैं इस सब्जी भात को खा के बड़ा बन जाऊंगा। अरे अरे, अब मैं इस चिकन बिरयानी खा के इतना बड़ा बन जाऊंगा जिसको देख के सबका होश ही उड़ जाएगा। लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग का पैसा चाहिए या अपने मम्मी का प्यार? जो मम्मा से प्यार करते हो वो लोग वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट पे आई लव मम्मा लिख दो। ठीक है, मैं तो बच्चा बन गया।